Hi guys, do you love snow? Are you also one of the few people who get excited by looking at snow and start playing with the snow and even eating the snow? Then I'm gonna introduce you with one of the American poet whose name is Robert Lee Frost, and today's poem is Stopping by Woods on a Snowy Evening. Robert Frost's full name was Robert Lee Frost, and he is the only one who received Pulitzer Prize not even a single time but 4 times. Whose woods these are, I think I know, his house is in the village though. ये लकड़ियाँ किसकी हैं? शायद मुझे पता है, मैं सोचता हूँ कि शायद मैं जानता हूँ, और उसका घर शायद यहीं गांव में ही है. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. लेकिन फिर भी वह मुझे यहाँ खड़े हुए नहीं देखेगा कि मैं यहाँ खड़े होकर उसकी लकड़ियों को देख रहा हूँ जिसके ऊपर बर्फ़ पड़ी हुई है. My little horse must think it queer to stop without a farmhouse near. मेरा छोटा घोड़ा ऐसा ज़रूर सोचता होगा कि बहुत अजीब बात है, फार्म हाउस पास में नहीं है, फिर भी मैं यहाँ रुका हुआ हूँ. Between the woods and the frozen lake, the darkest evening of the year. जमी हुई लेक और लकड़ियों के बीच में इस साल की सबसे डार्केस्ट इवनिंग. शायद यह इवनिंग बड़ी ख़राब थी पोएट के लिए, इसलिए डार्केस्ट इवनिंग है. तो इस जमी हुई लेक और लकड़ियों के बीच में इस साल की सबसे डार्केस्ट इवनिंग में मैं खड़ा हूँ. He gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. अब घोड़े ने अपनी हार्नेस बेल जो कि उसके गले में बंधी है उसे शेक किया और पूछा पोइट से, क्या कोई गलती हुई है जो आप यहाँ खड़े हैं, रुक गए हैं. The only other sounds the sweep of easy wind and downy flake. और जो दूसरी आवाज़ आती थी वो हवा के चलने की थी और स्नो फ्लेक के गिरने की थी. फ्लेक का मतलब होता है बर्फ़ का मुलायम टुकड़ा, और ये दो लाइन इंडिकेट करती हैं कि वह जगह काफ़ी सुनसान थी, कोई भी नहीं था वहाँ. The woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep. लकड़ियाँ बहुत प्यारी हैं, बहुत अंधेरी हैं, बहुत गहरी हैं, बहुत सारी मिस्ट्री है उनमें, लेकिन मैं वहाँ रुक नहीं सकता. हालांकि मैं वहाँ रुकना चाहता हूँ, लेकिन मैं रुक नहीं सकता. कुछ वादे हैं जो मुझे निभाने हैं. And miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. और मुझे सोने से पहले बहुत चलना है, बहुत दूर तक जाना है, और सोना नहीं है क्योंकि मुझे अपनी मंजिल को पाना है. रुकना नहीं है मुझे कहीं, कदम कहीं रोकने नहीं है. कनेक्शन बिटवीन नेचुरल वर्ल्ड टू सोशल वर्ल्ड. यहाँ हमें पोएट बताते हैं कि वुड बहुत प्यारे हैं, लेकिन उन वुड्स पर किसी का अधिकार है. हुज, उस वुड्स के ओनर का, जो कि उन लकड़ियों का मालिक है. तो वुड्स यहाँ पर नेचुरल है और ओनर यहाँ पर सोशल वर्ल्ड को रिप्रेजेंट करता है. लिटरेरी डिवाइसेस, एलिटरेशन, हुज वुड्स, रिपीटेशन ऑफ W, these I think repetition of T. Consonants, repetition of the constant sound like S, whose woods these are. Famous Indian writer Harivansh Rai Bachchan translated Robert Frost's last lines and miles to go before I sleep in Madhusala. अरे अभी तो मीलों मुझको चलना है. Guys, I hope you like this video. Thanks for watching this video.